क्या आप सोच सकते हैं, जो दवा बच्चों को सर्दी खांसी से राहत देने के लिए दी गई, वही दवा उनकी मौत की वजह बन गई। जी हां, अफ्रीका से लेकर एशिया तक भारत में बनी कफ सिरप से सैकड़ों बच्चों की जान चली गई। और अब सवाल सिर्फ एक कंपनी पर नहीं, बल्कि पूरे सिस्टम पर उठ रहे हैं कि यह दवा जो इलाज के लिए बनी, वो जहर कैसे बन गई। नमस्कार, जोहार, मैं अभिषेक आनंद और आप जुड़े हैं प्रभात खबर के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। कहानी की शुरुआत होती है गाम्बिया, उज्बेकिस्तान और कैमरून जैसे देशों से। 2022 से 23 के बीच रहस्यमय तरीके से सैकड़ों बच्चे मर गए। जांच में पता चला कि इन बच्चों ने वही कफ सिरप पी थी जिसमें डाइथिलीन ग्लाइकॉल यानी DEG और एथिलीन ग्लाइकॉल यानी EG जैसे जहरीले केमिकल पाए गए, जो ब्रेक फ्लूइड और एंटीफ्रीज में डाले जाते हैं। यानी ये केमिकल इंसान के शरीर में पहुंचते ही किडनी फेल कर देते हैं। इस जांच में 2 भारतीय कंपनियां सवालों के घेरे में आई, मैडिन फार्मास्यूटिकल हरियाणा और मेरियन बायोटेक नोएडा। WHO ने साफ कहा यह सिरप सब स्टैंडर्ड और कॉन्टामिनेटेड है। भारत सरकार ने पहले इनकार किया, लेकिन बाद में सैंपल जांच में वही जहरीले केमिकल पाए गए। WHO बोला, भारत को अपनी ड्रग रेगुलेशन सिस्टम सुधारनी होगी। भारत ने कहा, हमारी लैब रिपोर्ट क्लियर है। लेकिन जब अफ्रीकी देशों की लैब में टेस्ट हुआ तो वही सिरप DEG की ओवरडोज में डूबा मिला। यानी उत्पादन से लेकर निर्यात तक कहीं ना कहीं जांच की दीवारें गिर गई। अब आते हैं भारत के भीतर की कहानी पर। मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी कफ सिरप से बच्चों की मौतें हुई। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में अब तक 11 बच्चों की मौत हो चुकी है। आशंका है कि ये मौतें उसी तरह के जहरीले सिरप से हुई जिसमें डाइथिलीन ग्लाइकॉल मिला है। इस घटना के बाद सरकार ने तुरंत जांच करवाई और कोल्ड्रिफ कफ सिरप में वही जहरीला केमिकल पाया गया। इस सिरप की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। दवा लिखने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया गया है। रिपोर्ट में बताया गया कि सिरप में 48.6% डाइथिलीन ग्लाइकॉल मिला है, जिसे निगलने पर किडनी फेल हो सकता है। मध्य प्रदेश सरकार ने सिरप बनाने वाली सिरिसन फार्मास्यूटिकल्स तमिलनाडु पर कार्रवाई के आदेश भी दिए हैं। CM मोहन यादव ने मृतक बच्चों के परिवारों को 4 लाख रुपए मुआवजा देने और सभी बीमार बच्चों का इलाज मुफ्त कराने की घोषणा की है। अब पूरे देश में अलर्ट है। कई राज्यों में कफ सिरप के सैंपल जब्त किए गए हैं। औषधि नियामक अधिकारी रिस्क बेस्ड इंस्पेक्शन कर रहे हैं, खास करके उन कंपनियों पर जो बच्चों की दवा बनाती है। आपको बताएं कि भारत दुनिया का फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है, लेकिन अब सवाल यही है, क्या हम अपनी दवाओं पर भरोसा कर सकते हैं? देश में 60,000 से ज्यादा दवा निर्माता हैं, लेकिन नियमित क्वालिटी चेक सिर्फ 15% पर होता है। बाकी आउटसोर्सिंग और प्राइवेट लैब्स के भरोसे है, जहां निगरानी कम और मुनाफा ज्यादा है। इस पूरी कहानी का एक सबक है, मेडिसिन विदाउट रेगुलेशन इज पॉइजन। ये सिर्फ बच्चों की मौत नहीं, पूरे सिस्टम की नाकामी है। अगर इस गलती से अब भी सबक नहीं लिया गया तो अगली बार यह हादसा किसी और घर के दरवाजे पर दस्तक दे सकता है। सवाल अब सिर्फ दवा कंपनी से नहीं, सवाल सिस्टम से है, सवाल निगरानी से है, सवाल जिम्मेदारी से है। क्योंकि जब इलाज ही मौत बन जाए, तब सबसे ज्यादा जरूरी हो जाता है सच्चाई का इलाज। इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, मगर जुड़े रहें प्रभात खबर के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।